एक काम की बात मैं आपको बताऊं। सुनना चाहते हैं कि नहीं सुनना चाहते हैं? अगर सुनना चाहते हैं तो हम बताते हैं। काम की बात यह है कि हर इंसान सोचता है कि मेरे पास कोई चीज हो, कोई भी चीज, चाहे कीमती हो या सस्ता हो, मेरे पास रुक जाए। लेकिन वो चीज कभी किसी के पास रुकने के लिए नहीं आया है, कोई भी चीज। क्योंकि रुक जाता कोई चीज किसी एक आदमी के पास, तब वो उसी का होके रह जाता। बाकी लोग दुनिया में मतलब उसको देख के ही जिंदगी गुजार देते हैं ना। लेकिन ऐसा नहीं है भाई, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कोई भी